वेलकम बैक टू हीलिंग विद अकबर। फिर से मैं डॉक्टर रुचि शेयर करने वाली हूँ आप सभी के साथ अपने इस वीडियो में एक बहुत सिंपल सी काढ़े की रेसिपी या रेमेडी, आप लोग भी कहना चाहें इसे कह सकते हैं। दुनिया के हर एक देश में और देश के प्रांतों में अपना एक खास किस्म का काढ़ा ज़रूर होता है जो वहाँ के वातावरण के अनुरूप होता है, वहाँ के वातावरण के अनुसार उसमें चीज़ें पड़ती हैं। और ये जो काढ़े होते हैं बहुत अच्छी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ इनके अंदर होती हैं, बहुत अच्छा हीलिंग इफेक्ट इनके अंदर होता है। यहाँ पे ये आप ज़रूर जान लीजिए कि दुनिया की 80% आबादी आज भी खुद को स्वस्थ रखने के लिए इसी तरीके के नेचुरल उपाय करती है, नेचुरल चीज़ों को, नेचुरल जो दवाइयाँ होती हैं, जो जड़ी बूटियाँ होती हैं, उनका इस्तेमाल करती है। ये जो काढ़े की रेसिपी आज आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ, ये बेसिकली वायरल इन्फेक्शंस पर काम करती है। वायरल इन्फेक्शन में अक्सर जो बुखार हो जाता है उसमें बहुत अच्छा काम करती है। सर्दी ज़ुकाम अगर है तो भी आप इसे ले सकते हैं। बुखार की वजह से शरीर में जो दर्द होता है उसे भी ये काढ़ा पीने से आपको आराम मिलेगा। बच्चों को जब हम ये काढ़ा देंगे तो डोज बस थोड़ा सा कम हो जाता है। आगे के वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगी कि आपको किस डोज में इसको लेना है, कैसे बनाना है, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। वीडियो पसंद आने पे इसे लाइक और शेयर आप ज़रूर कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं और इन्फॉर्मेशन अगर आपको पसंद आए तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं इस वीडियो को, जान लेते हैं कि ये काढ़ा कैसे बनेगा। सबसे पहले हमें लेना है एक पतीले में 1 गिलास पानी और उसमें हम डालेंगे करीब आधा चम्मच कसा हुआ अदरक। फिर उसमें हम डालेंगे 1 से 2 चुटकी हल्दी और उसके बाद हम डालेंगे 1 से 2 चुटकी काली मिर्च की। इससे ज़्यादा बिल्कुल भी ना डालें। और अब इन तीनों चीज़ों को डालकर हमें पानी को बॉयल करना है। करीब 10 से 15 मिनट हमें इसे बहुत अच्छी तरीके से उबाल लेना है ताकि जो भी चीज़ें हमने इसमें डाली हैं उसके सारे गुण अच्छी तरीके से पानी में आ जाएं। 10 से 15 मिनट के बाद हमें इसे एक गिलास में स्ट्रेनर की मदद से छान कर निकाल लेना है। अब ये हमारा काढ़ा बनकर तैयार है और बहुत अच्छा काम करेगा। वायरल बुखार के दौरान आप इसे दिन में 2 से 3 बार ले सकते हैं। सर्दी ज़ुकाम में बहुत अच्छा काम करेगा, शरीर की ऐंठन को ठीक करेगा, उसे दूर करेगा, उसमें आराम देगा। एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल, एंटी फंगल, एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण है। पेन किलर का काम करता है ये काढ़ा। आप इस काढ़े में डाल लेंगे एक छोटा टुकड़ा गुड़ का और इसे चम्मच की मदद से बहुत अच्छी तरीके से मिलाकर अब आप इसे पी सकते हैं। ये काढ़ा रेडी है।